सर्दी, खांसी और जुकाम से है परेशान तो अपनाइए ये 15 घरेलू नुस्खे। बदलते मौसम में सबसे बड़ी समस्या सर्दी, जुकाम और खांसी की रहती है। गले में दर्द और फ्लू की दिक्कत भी आम बात है। ऐसे में आज हम कुछ घरेलू नुस्खे के बारे में बात करेंगे जो इनके लिए रामबाण की तरह साबित होंगे। शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। आधे चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची पाउडर और कुछ बूंदे नींबू के रस की बूंदें डालिए। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करने से आपको खांसी जुकाम से काफ़ी राहत मिलेगी। पानी, जितना हो सके गर्म पानी पिए। गर्म पानी पीने से आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप अच्छा महसूस करेंगे। हल्दी वाला दूध, ये दादी नानी के घर का सबसे पुराना नुस्खा है। हल्दी वाला दूध जुकाम में काफ़ी फायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। हल्दी में मौजूद एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज हमारे शरीर के इन्फेक्शन से लड़ती है। रात को सोने से पहले हल्दी दूध पीने से सर्दी, खांसी और जुकाम के लक्षणों में तेजी से आराम मिलता है। गर्म पानी और नमक से गरारे। गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुकाम से काफ़ी राहत मिलती है और गले को भी आराम मिलता है। ये भी काफ़ी पुराना नुस्खा है। मसाले वाली चाय। चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी जुकाम में काफ़ी राहत मिलती है। आंवला। आंवले में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो खून के संचार को बेहतर करता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो कि आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता में इजाफा करता है। अदरक, तुलसी। अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इसमें शहद भी मिलाया जा सकता है। अलसी। अलसी के बीजों को मोटा होने तक उबालें और उसमें नींबू का रस एवं शहद मिलाकर इसका सेवन करें। इससे जुकाम और खांसी में आराम मिलेगा। अदरक और नमक। अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में काटें और उसमें नमक मिलाएं। अब इसे खा लें। इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाएंगे। लहसुन। लहसुन को घी में भून लें और गरम गरम ही खा लें। यह स्वाद में खराब हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार है। गेहूं की भूसी। जुकाम और खांसी के उपचार के लिए आप गेहूं की भूसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और कुछ नमक लेकर सबको पानी में मिलाकर उबाल लें और इसका काढ़ा बनाइए। इसका 1 कप काढ़ा पीने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। अनार का रस। अनार के जूस में थोड़ा अदरक और पीपली का पाउडर डालने से खांसी में आराम मिलता है। काली मिर्च। अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं, तुरंत आराम मिलेगा। गर्म पदार्थों का सेवन। सूप, चाय, गर्म पानी आदि का सेवन करें। ठंडा पानी, मसालेदार खाना आदि से परहेज करें। गाजर का जूस। सुनने में अटपटा लग सकता है लेकिन खांसी जुकाम में गाजर का जूस काफ़ी फायदेमंद होता है लेकिन बर्फ के साथ इसका सेवन न करें। दोस्तों, ये टिप्स आपको अच्छे लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।